तुम तो बड़े मज़े लेके सोए रही थी उस दिन भूमिका की शादी में मंडप के पीछे। भाई जो गद्दा पड़े थे उन पे। इतनी नींद आती है तुम्हें कि तुमने उसके फेरा तक नहीं देखे। खैर, एक बात बताओ, आज तक तुमने हमें ये नहीं बताओ कि तुम्हें खर्राटे आते हैं। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन बताने तो चाहिए थी। बहुत से लोगों को आते हैं। अरे लेकिन हमें नहीं बताइए तो किसे बताइयो। तुम्हें देख के तो ऐसा लग रहा था कि किसी ने तुम्हें वाइब्रेशन मोड पे लगाए दो हो। अरे बड़े दूर तक तुम्हारे खर्राटन की आवाज़ें आ रही थी भाई। ऐसा लग रहा तो कोई स्कूटर लेके आए रहो। अरे लेकिन इसमें बुरो मानने वाली कौन सी बात है। शादी के बाद तो हमें को मैनेज करने पड़ी ना। अब ऐसे माइंड मेकअप करने पड़ी हमें।